क्या आपने अमीर जहांगीर बिन चौधरी यासीन जहांगीर को अपने निकाह में ज़ौजा की हैसियत से कबूल किया? जी मैंने कबूल किया। क्या आपको ये कबूल है? कबूल कबूल। जब कोई प्यार से बुलाएगा, जब कोई प्यार से बुलाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। लज़्ज़ते गम से आशना होकर, अपने महबूब से जुदा होकर, लज़्ज़ते गम से आशना होकर, अपने महबूब से जुदा होकर, दिल कहीं जब सुकून न पाएगा, दिल कहीं जब सुकून न पाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। जब कोई प्यार से